हेलो गाइज, वेलकम बैक टू न्यू ब्लॉग। और आप सभी कैसे हैं मेरे कमेंट सेक्शन में बताइए। तो अभी अपन कुछ ऑर्डर किए थे, कुछ मंगाए थे, वो आ चुका है पार्सल। क्योंकि बाइक में लग रहा है कुछ नया चीज़ जिसे आतंक होगा। और यहाँ पे तो अभी नहीं है हिमालयन, तो अभी आने दो थोड़ी देर बाद, फिर आपको पता चलेगा कि क्या में डल रहा है। वैसे अपने तो सब बाइक में कुछ ना कुछ तो यूनिक डाला होगा, पर इससे भी यूनिक तो नहीं बोल सकते रहता है, पर अपन करेंगे इसको यूनिक बाद में। तो अभी तो पर कुछ सामान आया है, पहले उसको लगाएंगे फिर आपको पता चलेगा। तो यार, जैसे कि मैं बताया, अपना कुछ सामान आ चुका है। और क्या है वो सामान मैं दिखाता हूँ। ये है, और अपन ये एग्जॉस्ट है और अपन इस पे लगाने वाले हैं, देख सकते हो, रेड रोस्टर। अभी इसका अनबॉक्सिंग करेंगे और अपनी हिमालयन वहाँ पे है, तो अभी वीडियो बनाने के लिए उसको बाहर रख दिए हैं। वैसे तो आज मैं इसी को चलाने वाला हूँ, GT को, क्योंकि आज ये अपने हाथ में है, अपने ही है, जानते हो। तो अभी बनाएंगे, इसका अनबॉक्सिंग करेंगे, पूरा खोलेंगे, हर एक चीज़ करेंगे, फिर बढ़िया से बना। सो इधर गाइस अनबॉक्सिंग हो चुका है, देख सकते हो, रेड रोस्टर का। तो फिर अब देख सकते हो गाइस कितना भारी होता है, खुद करना पड़ता है। तो अच्छा है, आपको आना चाहिए ये सब काम। तो गाइस अभी अब आपको सुनाते हैं अपन लोग बिना एग्जॉस्ट के टॉवेल को इग्नोर करना, क्योंकि इसके लिए है। अभी कोल्ड स्टार्ट हो रहा है। सो गाइस, आपको एक इन्फॉर्मेशन दे सकता हूँ। देखो, ये जो होता है ना, ये उस साइड का होता है, वो स्टॉक में उसमें उस साइड लग रहेगा। तो उसको आपको इस साइड लगाना है और इस साइड वाला उस साइड लगाना है। तो ये वाला चीज़ है, अब कंफ्यूज मत होना, क्योंकि बहुत दिक्कत होता है, अपन लोग को भी दिक्कत हुआ। तो इधर अच्छा, तू बताया। गाइस अब ना एग्जॉस्ट लग चुका है और पूरा हालत खराब हो चुका है। आवाज़ सुन सकते हो, अभी तो DV किलर लगा है और अपने पास इसका भी एलिंगी नहीं है। देखो आवाज़ सुनो, आवाज़। टाइगर का हुक्म।